हेलो दोस्त, आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम 1/19 का टाइपिंग टेस्ट रिस्पॉन्स की आएगा या नहीं आएगा। 2015 का रिस्पॉन्स की आया था या नहीं आया था। हम ऑफिशियल बात करेंगे, पेपर कटिंग के माध्यम से नहीं, वेबसाइट के माध्यम से। और दो कैलकुलेशन है, एक कैंडिडेट का और एक 2015 से रिलेटेड। एक कैंडिडेट का क्वारी बार बार आया है, कम से कम कैंडिडेटों ने, एक कैंडिडेट ने तो 20 बार पूछ दिया, क्योंकि कैंडिडेट बाउंड्री लाइन पे है। 1569 की स्टॉक में 16 एरर हो गया है या मिस्टेक हो गया है, मेरा क्वालिफाई होगा या नहीं होगा। दूसरा, 2048 की स्टॉक में 27 एरर हो गया है, पास होंगे फेल होंगे, सारा का कैलकुलेशन करेंगे। तो देखिए, हमारा काम है ऑफिशियल डाटा आपके साथ शेयर करना। तो पहला डाटा वेबसाइट से टाइपिंग टेस्ट का रिस्पांस की आएगा, आना चाहिए। जैसा कि रेलवे का है कि पार्शियलिटी नहीं करना है, सारा चीज़ दिखाना है ऑफिशियल। तो मैं बहुत मेहनत करके एक रिजल्ट पे पहुंचा हूं। 2-3 साल का सफ़र करने के बाद, 2-3 साल का सफ़र करने के बाद कहें तो कह सकते हैं कि 2-3 साल का कितना टपर। वेबसाइट में हर चीज़ को ढूंढना इतना आसान नहीं होता। तो आरआरबी चंडीगढ़ के वेबसाइट पे हैं हम। चंडीगढ़ की वेबसाइट में हम देखेंगे, आगे थोड़ा बढ़ते जाएंगे, छठे महीने तक आएंगे। तो मैं सर्च करके निकाला हूँ, यहाँ आप ही के लिए निकाला हूँ, जिसमें आपकी यहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट और इसका फॉर्मेट वगैरह शुरू हो गया था 5वें महीने में। 29/6 को आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ था। यहाँ पे देखिए 9/6 को नोटिस आया था कि डेट ऑफ टाइपिंग टेस्ट और साइको टेस्ट 3/15 ग्रेजुएट पोस्ट के लिए कब होगा। तो देख लीजिएगा, यहाँ से डेट, यहाँ से एक डेट आएगा, उस डेट में आप देखेंगे तो आपका टेस्ट आपका 29/6/17 को जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट कैटेगरी नंबर 5 और कैटेगरी नंबर 6 सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का हुआ था। उसके बाद एप्टीट्यूड टेस्ट 30/6 को हुआ था। तो 29/6 को हुआ। तो उसके बाद क्या हुआ, 29/6 के बाद जब रिजल्ट आई, उसके बाद तो इन्होंने आगे के बारे में विजन सर्टिफिकेट दिया। उसके बाद फाइनल रिजल्ट वगैरह दूसरे कैटेगरी का है, इस पे है 6/7 को, यानी टाइपिंग टेस्ट के कितने दिन बाद, 29/6 को आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ। टाइपिंग टेस्ट के 1 वीक के अंदर, एक सप्ताह के अंदर एक नोटिस आया, जिसमें बोला कि अपने जो आपने टाइप किया है उसका ट्रांसक्रिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको वेबसाइट पे लिंक दिया गया है, इस लिंक को ओपन करेंगे। अब तो ओपन नहीं होगा, वो ओल्ड हो गया, उस समय ओपन होगा। तो यहाँ पे आप लॉगिन करके अपनी डाटा देख सकते हैं कि आपकी टाइपिंग स्किल में कितना रहा। कुछ लोग कहते हैं 16 मिस्टेक है, गलती से 15 भी हो सकता है और 17 भी हो सकता है, ये भी है, क्योंकि मिस्टेक एग्जैक्ट काउंट नहीं होता। लेकिन हो सकता है कि उसमें कुछ डिस्प्ले हुआ हो, तो अलग बात है। लेकिन जब ट्रांसप्रिंट अपना डाउनलोड करेंगे वहाँ पे आ जाएगा। तो इस बार भी उम्मीद है कि रेलवे आपको ये डाटा देगा। यानी पहला क्वेश्चन को तो हम करते हैं यहाँ पे इंड, यहाँ पे इंड करेंगे पहले क्वेश्चन को। जो हमारा पहला प्रश्न था कि ट्रांसपिट आएगा क्या, नहीं आएगा, तो आना चाहिए, इस बार भी आना चाहिए। नहीं का तो ऑप्शन ही नहीं है, क्योंकि जब 15 में दिया है तो 2022 में तो चाहिए ही चाहिए। ट्रांसपेरेंसी और अच्छी रखनी है। अब एक कैंडिडेट है जिनके सबसे बड़े फंसे हुए हैं, ये 1569 की स्ट्रोक करने के बाद 16 गलती या मिस्टेक हुआ है। अगर 16 ही में हुआ है तब की बात करेंगे, अगर 17 में हुआ तब तो दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। हम 16 की बात कर रहे हैं। 16 में बात करेंगे तो कैसे, ये कुछ लोग तो इनको फेल बता रहे हैं, कुछ लोग पास बता रहे हैं। हम इसको कैलकुलेशन करने की कोशिश करेंगे। चलिए एक बार यहाँ पे ले लेते हैं, एक सीट पे, वाइट सीट पे कैलकुलेशन करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए मैं एक सीट ले लिया हूँ, इस सीट पे मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ। आपके सामने लाइव टेस्ट में चलेंगे। यहाँ पे देखिए कैंडिडेट ने बोला, कैंडिडेट का है 1569 स्ट्रोक और 16 एरर, मिस्टेक कर सकते हैं। अब इसको थोड़ा कैलकुलेट कीजिएगा। 1569 को डिवाइड करना है 5 से, यानी 5 स्ट्रोक बराबर 1 वर्ड है, तो ये आएगा 313.8। और पॉइंट में इसलिए ले रहा हूँ कि कैंडिडेट बहुत नज़दीक है बाउंड्री के। अब इसका देखिए जितना आ गया 3 इसका, अब इसका निकालना पड़ेगा आपको 5% एरर। इसका आपको 5%, यानी 5% आपको एरर निकालेंगे तो ये 5% एरर आएगा। इनका जो 5% एरर माप है उसकी बात कर रहा हूँ, तो ये आएगा 15.69।
5% इनका एरर 15.69 हुआ। कैंडिडेट ने एरर कितने कर दिए? 16। ध्यान दीजिएगा, 16 एरर कर दिए। अब 16 एरर करने के बाद इनको पेनल्टी के रूप में 0.31 लगेगा, और 31 का फार्मूला में जाएंगे तो 10 से मल्टीप्लाई होता है, तो 3.1 वर्ड इनके डिलीट हो जाएंगे। कितने वर्ड डिलीट होंगे? 3.1 डिलीट किया जाएगा, यानी 313.8 में से 3.1 डिलीट कर दीजिए माइनस में, तो कैंडिडेट का स्कोर बनता है, स्कोर या टाइपिंग बनता है वर्ड में 310.7 वर्ड। और 10 मिनट में इन्होंने ये जो टाइप किया है, तो इसको अगर भागा देंगे तो इनका स्पीड क्या होगा? 31.07 WPM वर्ड पर मिनट। कैंडिडेट क्वालिफाई है या डिसक्वालीफाई है? कुछ लोग बिना देखे ही बोलते हैं डिसक्वालीफाई है। कैंडिडेट ने 30 इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट चाहिए, हिंदी में 25 चाहिए, उससे अभी भी एक ज़्यादा है, तो ये कैंडिडेट क्वालिफाई है, डिसक्वालीफाई नहीं है। मिस्टेक 16 है, तो कुछ लोग क्या कर रहे हैं, इसको 10 से कैलकुलेट कर दे रहे हैं, यानी यहाँ पे गलती यहाँ पे हो रही है कि इन्होंने 15 ही मान रहे हैं लोग, लेकिन इन्होंने ज़्यादा टाइप किया है, इसलिए ज़्यादा एरर माफ़ होगा, जिसके कारण से कैंडिडेट क्वालिफाई है। अब दूसरी कैंडिडेट की बात कर लेते हैं। दूसरा कैंडिडेट बहुत सर्कुलेट हो रहा है, वायरल हो रहा है कि कैंडिडेट 2015 में इतना वर्ड स्टॉक टाइप किया था, उसने 27 एरर कर दिया। इसी तरह से आप कोई भी कैलकुलेशन या मिस्टेक को आप काउंट कर सकते हैं। अब एक इतना इन्होंने टाइप कर दिया, तो इनका वर्ड कितना हो गया? 5 से डिवाइड कीजिएगा तो इनका वर्ड हो गया 410, और 410 को आप इसमें 5% एरर मिस्टेक है, इसके लिए 5% कैलकुलेशन करेंगे, वो आएगा 20.5, यानी इनको 20.5 एरर मिस्टेक माफ़ कर दिया जाएगा, ये तो पता है। और इन्होंने किया है 27, ऊपर में आप देख ही रहे हैं, तो घटा दीजिए यहाँ से, तो इनका एरर बनता है 6.5 एब्सोल्यूट एरर है जो घटाने के बाद है, और 6 पॉइंट एरर के बदले 10 से गुना फार्मूला के अनुसार से होगा, तो इनके 65 वर्ड डिलीट होंगे। कितने डिलीट होंगे? 65। तो 410 वर्ड इन्होंने टाइप किया था, उसमें से 65 माइनस कर दीजिएगा, तो 345 वर्ड मिलता है इनका टोटल 10 मिनट में, और 1 मिनट में इसको डिवाइड कर देंगे तो इनका वर्ड स्पीड है 34.5, यानी वर्ड PM, यानी कैंडिडेट क्वालिफाई है। तो इस वीडियो का मकसद यही था कि आपको जागरूकता यही है, मैंने वीडियो शुरू में भी बनाया था कि पेपर कटिंग कंसेप्ट आजकल बहुत चल रहा है। सब लोग कर क्या रहे हैं? 15 एरर, यह ध्यान दीजिएगा, सब लोग का कंसेप्ट में ये दिमाग में घुसा हुआ है, जो फार्मूला के में एग्जाम्पल दिया हुआ है कि 15 एरर माफ़ किया जाएगा, जबकि मैंने वीडियो बना के आपको पहले ही बोला था, आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा टाइप करेंगे आपकी एरर बढ़ते जाएगा, यानी मिस्टेक आप 40 भी करेंगे तभी माफ़ हो सकता है, 40 के 40, बशर्ते आपकी टाइपिंग बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। तो कुछ लोग कहते हैं नहीं रे बाबा, नहीं रे बाबा, आला रे बाबा, या क्या क्या बोले थे मुझे पता नहीं, वो बोले नहीं गलती नहीं होनी चाहिए। गलती कोई मैटर नहीं है, यानी रेड सिग्नल जंप करना कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जंप करिए टेस्ट में, लेकिन रेड सिग्नल के साथ साथ आपकी जो रेड सिग्नल पे रिस्पॉन्स है वो बहुत फास्ट होनी चाहिए। इस मामले में अगर बोलें टाइपिंग टेस्ट में बोलेंगे तो टाइपिंग आपने 1500 करके 15 गलती किए तो पास है, अगर 1500 वर्ड ही टाइप किए 16 गलती किए तो फेल है। लेकिन मैं कहूँ कि 1600 वर्ड टाइप कर लिए, जैसा कि हमने दिखाया 1569, और जो कैंडिडेट ने 16 भी गलती कर लिया, 16.5 भी कर लेगा, तभी वो पास है। यानी थोड़ी सी डिफरेंस देखिए, 69 स्ट्रोक इन्होंने ज़्यादा लगाया, की बटन प्रेस ज़्यादा किया, और मिस्टेक ज़्यादा होने पे भी पास हो गए। इसलिए जिनका कैंडिडेट का 2045, 2040, 2200 है, इनके अगर 30-40 एरर भी होंगे तब भी कोई इनको प्रभाव नहीं पड़ेगा, तभी ये पास हो जाएंगे। यानी सब लोग इसमें लगे रहेंगे, एरर कम हो, मिस्टेक कम हो, उससे ज़्यादा ज़रूरी था टाइपिंग ज़्यादा हो। और ये वीडियो मैंने करीब 3 से 4 बार बनाया था, लेकिन लोग समझते कहाँ है, उन्हें तो बड़ा चैनल दिखता है, पेपर कटिंग दिखता है, और बिना कंसेप्ट का वीडियो दिखता है, जिससे उनको कभी हेल्प नहीं होने वाला है। हेल्प तो तभी होगा जब आप बेसिक चीज़ों को ग्राउंड लेवल पे सोचेंगे, चाहे अपने से सोचिए, चाहे वेबसाइट से समझिए, या कोई अच्छे चैनल से समझिए जो आपको टेक्निकली बता दे।
मैं अपना नाम नहीं ले रहा हूँ, कोई भी टेक्निकली बताए, न कि हड़बड़ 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 दिन रात टीसीएस ने धोखा दिया, टीसीएस ने ऐसा किया, इससे किसी का सिलेक्शन नहीं होगा और कोई टीसीएस को रोक भी नहीं पाएगा कि अगले एग्ज़ाम में ये नहीं लेगा। ये सब चीज़ें केवल कहने के लिए है, बस आपकी व्यू आ जाएगी और लास्ट में जिसका सिलेक्शन होगा, जो एग्ज़ाम दे के सीधा घर जाता है और घर जाके सीधा अपना रिजल्ट देखता है, ना कि आपका इंटरव्यू और कोचिंग में लगे रहता है दिन रात कि मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा स्कोर कितना है। बहुत 99% कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो वोकल हो सकते हैं, लेकिन वो अपना सही चीज़ बहुत अच्छे से नहीं बताते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखिएगा, थोड़ा सा ये सारी चीज़ें कंसेप्ट होने के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट का तो क्वारी ख़त्म हो गया। और टाइपिंग टेस्ट का रिस्पॉन्स की कब आएगा, हमें लगता है रेलवे जल्दी ही दे देगा। पिछली बार 1 वीक में दिया था, 6 से 7 दिन में दे दिया था, तो इस बार भी टाइपिंग टेस्ट आज ख़त्म हुआ है 27/6/2022 को। तो पहले हो गया था ऐसे 12/8 को, लेकिन 12/8 वाला भूल जाइए, अभी वाला मानिए 27/8 को, क्योंकि पूरा शिफ्ट नहीं हुआ था। तो रिस्पांस की भी आपका आएगा और साइको टेस्ट भी का स्कोर कार्ड आएगा और रिजल्ट भी जल्दी आएगा। थैंक यू, धन्यवाद।